हेलो दोस्तों, इस वीडियो पर मैं बात करने वाला हूँ नॉइस कैलिबर बज कॉलिंग स्मार्ट वॉच के बारे में। नॉइस ने फाइनली 1500 रुपीज़ के अंदर एक ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच लॉन्च कर दिया है एंड इसे आप 6 जनवरी 12 PM से फ्लिपकार्ट से परचेस कर सकते हो और जो लॉन्चिंग प्राइस है 1499 रुपीज़। इस प्राइस रेंज पे नॉइस का एक ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच मिल रहा है, तो ये काफ़ी बढ़िया बात है। और वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले आप अगर चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना एंड इस वीडियो को एक लाइक कर देना। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, इसका जो डिज़ाइन है यहाँ पर नॉइस कलर फिट कैलिबर की तरह ही देखने को मिलता है। लुकिंग काफ़ी प्रीमियम है एंड स्क्वायर डायल के साथ आता है एंड साइड पे एक क्राउन बटन देखने को मिलता है। और प्राइस रेंज के हिसाब से इसका बिल क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है एंड सिलिकॉन ट्रैप्स मिलता है। डिज़ाइन एंड बिल के मामले में वॉच काफ़ी सही है। और बात करूँ इसका डिस्प्ले की, तो यहाँ पर 1.69 इंच का HD TFT डिस्प्ले देखने को मिलता है जो कि 240 बाई 280 पिक्सल का है एंड काफ़ी ब्राइट भी है 500 निट्स का। इसी के साथ ये कॉलिंग स्मार्ट वॉच है, यहाँ पर एडवांस ब्लूटूथ कॉलिंग का सपोर्ट, बिल्ट इन हाई क्वालिटी माइक्रोफोन एंड स्पीकर दिया गया है। इससे आप डायरेक्ट कॉलिंग पे बात कर सकते हो और वॉच पर आप 10 कॉन्टैक्ट सेव कर सकते हो। इसका बैटरी बैकअप की अगर मैं बात करूँ तो इसे आप सिंगल चार्ज पर 7 डेज तक चला सकते हो एंड ब्लूटूथ कॉलिंग के साथ 1 डे। इसी के साथ IP67 का वाटर रेजिस्टेंट भी है, हल्का फुल्का पानी में ये सरवाइव कर जाएगा। इसी के साथ 100+ स्पोर्ट्स मोड्स एंड 150+ वॉच फेसेस दिया गया है। इसी के साथ SpO2 सेंसर, हार्ट रेट ट्रैकर, स्लीप एंड ट्रेस मॉनिटरिंग, फीमेल साइकिल ट्रैकर, ये सब भी दिया गया है। और स्मार्ट नोटिफिकेशन को सपोर्ट करता है, कैमरा एंड म्यूजिक कंट्रोल भी दिया गया है एंड टाइमर, अलार्म, वेदर, रिमाइंडर, स्टॉक्स अपडेट्स ये सब भी मिलता है। और वॉच का जो कलर्स है यहाँ पर आप देख सकते हो, वॉच को आप 4 कलर्स में परचेस कर सकते हो। ये वीडियो बस इतना ही एंड ऐसा ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना एंड इस वीडियो को एक लाइक कर देना।